दोस्तों, आज हम अजवाइन वाली चाय बनाएंगे, मसालेदार कड़क चाय। तो सबसे पहले हम आधा गिलास पानी रखेंगे, गैस चालू कर देंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे। ये है अजवाइन, हाथ में लेके दिखा देते हैं। ये इतनी अजवाइन है, 2 कप चाय के लिए इतनी अजवाइन काफ़ी है। ये अजवाइन डाल दिया। अब ये लौंग है, 2 लौंग है, ये 2 लौंग, 1 इलायची, बाकी 5-7 काली मिर्च। ये गला साफ करने के लिए, गले में चुभन हो रही है। हम ये काली मिर्च तोड़ के चाय में डाल देंगे। अब हम थोड़ी सी अदरक डालेंगे, इतनी अदरक कूट लेंगे। ये अदरक हमने कूट ली है, ठीक है। ये पानी खौलने लग गया है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। ये हमारी चीनी है, 2 कप चाय के लिए 3 चम्मच, छोटा चम्मच चीनी काफ़ी है। अब हम इसमें ये चाय पत्ती डालेंगे। हमारी चाय खौल रही है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। दो कप चाय के लिए इतना दूध काफ़ी है। ये हमारी चाय बनकर थोड़ा सा खौल जाएगी, फिर चाय बनकर तैयार हो जाएगी। ये हमारी चाय बनकर तैयार हो गई है। हम इसको छान लेंगे। दो लोगों के लिए चाय बनकर तैयार हो गई है। आप भी बनाइए। गला चुभता हो तो इसी तरह चाय बना के पिलाइए, गला ठीक हो जाएगा। थैंक यू। हमारी वीडियो अच्छी लगे आप आगे भी भेजिए दोस्तों को, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।